दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। आज हमारे पास आई है हीरो HF डिलक्स जो 22 मॉडल है। इसमें क्या प्रॉब्लम है हम आपको दिखाते हैं। गाड़ी चली हुई है 13,800 किलोमीटर। इसमें क्या प्रॉब्लम आ गई है आज आपको दिखाते हैं। पहिया घुमाओ इसका भाई, आगे पहिया घुमाओ। ये आवाज़ सुन रहे होंगे, ये इसका मीटर आवाज़ कर रहा है। ठीक है दोस्तों, अभी दिखाते हैं आपको गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है। ये ऊपर नट है, हम नट निकाल लेते हैं इसका। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका ये लॉक है। ये कुछ शायद अंधेरा भी हो पड़ा है। ये यहाँ से लॉक दबाकर इस तार को बाहर निकालो। ठीक है दोस्तों, अभी इसको बाहर निकालते हैं। और ये आप देख सकते हो, ये इसमें ये जर आग चुका है, जैसे बरसातों में खड़ी रहती है। ये बिल्कुल ही इसमें तार में जर लग के हार्ड हो चुकी है, इसलिए ये जो मीटर में है ये चक चक की आवाज़ आ रही थी। आप आवाज़ सुनी भी होगी आपने, साफ आवाज़ आ रही थी। ठीक है दोस्तों, अब इसको हम ग्रीस करेंगे या ऑयल लगाएंगे, उसके बाद ये आवाज़ सुनाएंगे आपको। बिल्कुल एकदम ओके स्मूथ आवाज़ सुनाएंगे। ये नया ऑयल डालेंगे इसमें, जो कि हमने ये तार को भी ऑयल लगा दिया है। ठीक है दोस्तों, अब हम डालेंगे इसको इसके अंदर। यहाँ इसको ये यहाँ पे डाल दो। यहाँ पे लॉक हो चुका है। ठीक है दोस्तों, ये यहाँ से हमने टाइट कर दिया इसको। ठीक है दोस्तों, अब हम सुनाते हैं आपको इसका। ये आप देख सकते हो दोस्तों, घुमा भैया, ये देखो इसका साउंड बिल्कुल बंद हो चुका है। ये अब आवाज़ नहीं करेगी। कई मिस्त्री भाई को नहीं समझ में आती, ठीक है, और कई प्रॉब्लम आ जाती है गाड़ी में, तो आप मेरी वीडियो देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करें और अगली वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। मैं शिवा होंडा तरावड़ी। हर हर महादेव। वीडियो देखने के लिए सभी भाइयों को धन्यवाद।